दोस्तों ये लड़का रोड के बीच में प्रतिदिन कमाल कमाल के पेंटिंग उतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर उसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों आज ये छोटी बच्ची उस लड़के को हैरान करने वाली है। आज वो लड़का अपने घर के अंदर आराम कर रहा होता है। इसी बात का फायदा उठाकर ये बच्ची उसके घर के बाहर अपनी स्किल का प्रयोग करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े कोयले को लेकर उस लड़के को डराने के लिए उसके घर के बाहर कुछ ही देर में रियलिस्टिक सीढ़ियों को बनाकर तैयार कर देती है, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि सचमुच में ये सीढ़ियां बिल्कुल रियलिस्टिक हैं। उसके बाद ये लड़की पास वाले घर में जाकर छुप जाती है और उस लड़के के आने का वेट करती है। उसके बाद दोस्तों जो इस लड़के के साथ हुआ उसे देखने से पहले दोस्तों आप लोग तो इन नाचने वाली लड़कियों को तो बहुत भर भर के लाइक करते हो। देखते हैं आज अपनी प्यारी माँ के लिए कौन कौन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करता है। फिर अचानक ये लड़का अपने घर से बाहर आता है तो उसके